ये इनका वेट कितना होता होगा ज्यादा ज्यादा? सर 40 किलो 50 किलो। देसी वाले का? हाँ। ये जो नर है भेड़ा जिसे बोलते हैं, हाँ। तो इसका वेट कितना है अभी? इसका सर होगा कम कम 60 किलो। 60 किलो है? हाँ। तो ये 50, देसी भेड़ 60 किलो 50 से होगा। 60 किलो हो जाते हैं? हाँ मतलब सर भेड़ जो मादा है वो कम रहेंगी। कम रहेंगी। हाँ। बाकी जो नर हैं उनका वेट 50 से 60 हो जाएगा। 60 किलो बताया जा रहा है कि इसका 60 किलो वजन है। बाकी और जो भेड़ इधर है उनका वेट इनका सर हाँ 30 किलो, कोई 40 किलो, किसी 45 किलो इतना होगा। यानी 30 किलो 40 किलो 45 किलो जो अन्य जो भेड़ हाँ। होती हैं।